हेलो दोस्तों, YouTube चैनल एन यूनिवर्स वर्ल्ड में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे मिनी ट्रैक्टर की श्रेणी में सस्ता और किफायती ट्रैक्टर। यह ट्रैक्टर उन लोगों के लिए आशा की किरण है जो कम ईंधन लागत पर बढ़िया काम देने वाला एक छोटे ट्रैक्टर की तलाश में हैं। इस ट्रैक्टर को तैयार किया है महिंद्रा कंपनी ने और इसका नाम है महिंद्रा युवराज 215 NXT और यह सॉलिड स्टाइल और सॉलिड परफॉर्मेंस के साथ 15 हॉर्स पावर का ट्रैक्टर है जिसमें एक सिलेंडर लगा हुआ है और इसके फ्यूल टैंक की क्षमता 24 लीटर है और इसमें भारत का पहला 15 अश्व शक्ति का वाटर कूल्ड इंजन अपनी श्रेणी में बेहतर प्रदर्शन और ईंधन दक्षता देता है और संचालन की आसानी और ईंधन दक्षता युवराज 215 NXT को छोटी जोत और इंटरकल्चर संचालन के लिए आदर्श ट्रैक्टर बनाता है। यह ट्रैक्टर विशेष रूप से कपास, मक्का, गन्ना और बगीचों की तरह तरह की फसलों जैसे आम, संतरा, अंगूर आदि के लिए डिजाइन किया गया है। इसका अनूठा कम्पैक्ट डिजाइन और एडजस्टेबल रियर ट्रैक चौड़ाई इसे दो फसल पंक्तियों के बीच और साथ ही इंटरकल्चर एप्लीकेशनों की किस्म के लिए बगीचों में संचालन के लिए आदर्श बनाता है। इस ट्रैक्टर को किसान बड़े पैमाने पर रोटावेशन, कल्टीवेशन, बुवाई, थ्रेसिंग, स्प्रिंग संचालन के साथ ही ढुलाई आदि के लिए प्रयोग कर सकते हैं। अगर इस ट्रैक्टर की कीमत की बात करें तो वह एक्स शोरूम कीमत दूसरे मिनी ट्रैक्टर्स के मुकाबले कम है और इसकी कीमत है 2 लाख रुपए। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। एन यूनिवर्स वर्ल्ड को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।